ओहो ये क्या। ये तो पिज़्ज़ा रखा हुआ है। ओ नो, ये तो शेर भाई बैठा है। ओ भाई, जेब्रा, हाथी, हिरन, लायन, रेड लायन, वाइट लायन। ओ भाई, बहुत सारे नस्लों के शेर बैठे हैं। ओ नो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आज तो इनकी पार्टी बोतल। ओ नो, आज तो इनकी पार्टी चल रही है। बहुत इनको पार्टी करने चलते हैं। हम आगे चलते हैं, इनको पार्टी हम करने देते हैं। आज हमने जाना है। ओ पुलिस की गाड़ियाँ। ओ नो, हेलीकॉप्टर ठहरा है। बहुत बढ़िया। आज हमने किस पे जाना है ये हम देखते हैं। हेलीकॉप्टर पे चलें या हम पुलिस की गाड़ियों पे चलें। बहुत बढ़िया। हम देखते हैं। ओ नो, ये क्या। बहुत से कलरों में बहुत सारी। ओ नो, ये तो हाथी बैठा है। बहुत प्यारा लग रहा है। बहुत कलरफुल हाथी बैठा है। ओ नो, ये क्या। अच्छा, हम इसको भी छोड़ देते हैं। अब हम सोचते हैं हमने जाना है पुलिस की गाड़ियों पे या हेलीकॉप्टर पे। चलो हम हेलीकॉप्टर पे चलते हैं। चलो भाई, हम इसको स्टार्ट करते हैं। हम इसके अंदर बैठ के। ओ भाई, ज़बर सा। ओ भाई, चलो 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 चलो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो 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 भाई। बहुत ही प्यारा हेलीकॉप्टर था। हम इस पे अब उतर गए। वो नो, ये क्या। बहुत सारी डक बैठी हैं और कहाँ को जा रही हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बहुत सी प्यारी डक तीन जा रही हैं। बहुत प्यारी। अच्छा, ये फिश के पास जा रही थी। ओ, ये ऊपर से बतखें बैठी हैं बहुत प्यारी और देख रही हैं नीचे मछलियों को। कमाल का काम है भाई, बहुत बढ़िया। ओ नो। ओ भाई, पानी में ये तो बहुत ही मज़े कर रही हैं मछलियाँ। बहुत प्यारी। आओ इसको उठाते हैं हम मछली को। एक दो निकाल के देखते हैं भाई। बहुत सी प्यारी मछलियाँ निकाल के देखते हैं हम इसको। ओ वाह, नो नो। बहुत बढ़िया भाई। डालो डालो पानी में, इसका साफ बंद हो जाएगा भाई सांसें। बहुत बढ़िया भाई। अब चलो चलो चलो। अब हम किसी और जगह पे चल। अच्छा, हम इसको नहीं पकड़ सकते। यहाँ तो सांडा भाई बैठा है भाई। ये तो हमको, ये देखो बहुत बड़ी गाय बैठी है। इस गाय के साथ हम नहीं मुकाबला कर सकते भाई। हम इसको अभी अभी छोड़ के चलते हैं। चलो भाई चलो, हम किसी और जगह पे चलते हैं। ओ नो। ओ नो, ये बहुत सारी बॉलें कहाँ से आ गई। वो वाह, बहुत बढ़िया। बहुत सारी प्यारी भाई। ब्लू, येलो, ग्रीन, रेड। बहुत बहुत बॉल यहाँ से कहाँ से आ गई भाई। चलो चलो चलो, हम इसको भी छोड़ के चलते हैं। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या क्या है। ओ भाई, बहुत बढ़िया। ओ भाई, हेलीकॉप्टर अब हमको देखने को मिल रहा है। ओ भाई, बहुत सा प्यारा हेलीकॉप्टर येलो कलर में रखा हुआ है। बहुत ही प्यारा है भाई। हम इस पे चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ भाई, ये क्या। वाह, ये तो दोस्त लग रहे हैं एक दूसरे के। बहुत बढ़िया है। चलो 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 भाई, आगे चलते हैं। चलो भाई, नाइस। ओहो, ये तो बहुत सारे अंडे रखे हुए हैं भाई। अंडे किसके। अच्छा अच्छा, डायनासोर के अंडे रखे हुए हैं भाई। डायनासोर साथ में बैठा भी है। बहुत ही प्यारे अंडे हैं। ओ भाई, इसके अंडों को हाथ नहीं लगाते। ये ना हो डायनासोर हम पे भी हमला कर दे। ओ नो नो, बहुत प्यारे अंडे हैं डायनासोर भाई। बहुत प्यारे अंडे हैं भाई। हम आपको कुछ भी नहीं करते, आपके अंडों को भी कुछ नहीं करते भाई। हम आपको छोड़ देते हैं। चलो भाई, इसको हम इसके साथ रख के हम आगे चलते हैं। आगे देखते हैं आगे क्या है। ओ भाई, ओ नो, ये क्या। छिपकली और डक। ओ भाई, साथ में मुर्गी भी बैठी है भाई। कमाल हो गया भाई। ओ नो, वाह, इनकी तो दोस्ती हो गई है। मुझे ऐसा लगता है कि इनकी दोस्ती हो चुकी है। वाह, बहुत बढ़िया भाई। साथ में बैठो, गप्पे शप्पे लगाओ भाई। बैठो बैठो। चलो भैया, हम आगे चलते हैं। ओ भाई, ये क्या डायनासोर। दूसरा हमको डायनासोर मिल गया। इसको किसी ने कैद कर लिया। ओ नो। ओ नो भाई, इसको हम चलें छोड़ के आते हैं। वो जो दूसरा डायनासोर बैठा था अंडों वाला भाई, उसको उसके पास हम इसको छोड़ के आते हैं। चलो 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 चलो। फॉलो भाई, हम भी ये आ गया दूसरा उसका। ओ भाई, आई एम सॉरी। हम किसी ने आपके डायनासोर को भाई किसी ने पकड़ लिया था। लो लो भाई, इसको हम छोड़ देते हैं इसके अपने घर में भाई। ये बहुत खुश हो जाएंगे। बहुत बढ़िया, देखो बहुत बढ़िया लग रहे हैं भाई। बैठो, दोनों साथ में बैठो भाई, खेलो कूदो। बहुत बढ़िया, बहुत प्यारे भाई। हम इसको पिंजरे को अपनी जगह पे छोड़ के आते हैं और देखते हैं हमें अगर हमको मिल गया तो हम उसको भी पकड़ लेंगे जिसने इसको पकड़ा था। ओ नो, ये क्या। दो दो ट्रैक्टर और साथ में मुर्गा बैठा है। बहुत बड़ा मोर बैठा है, प्यारा सा मोर। हमें बोल रहा है कि चलो चलो भाई, हमारे पास आपको मैं पैसे दूंगा, मेरी यहाँ से मिट्टी उठा के ले चलो, हम किसी और जगह पे जाके डाल दो। चलो भाई, हम थोड़ा सा काम भी कर लेते, बहुत सारे पैसे हमारे पास बन जाएंगे। चलो भाई, बहुत सा प्यारा काम मिल गया। ओ नो, वाह, मिट्टी डाल दी गई। अब चलो भाई, हम अपने ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। चलो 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 भाई, बहुत बढ़िया भाई। चलो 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 चलो।
ओ वाह नाइस, बहुत बढ़िया भाई। हम इससे अब पैसे, ओह नो, ये क्या बहुत ही प्यारी ट्रेन मिल चुकी है हमको, बहुत प्यारी भाई। ये किसके इंतजार में ठहरी थी और किसको लेने जा रही थी, हम यहाँ से देखते हैं। ओह वाह, ये क्या, ये तो उससे भी बहुत बड़ी ट्रेन है भाई। हम इसको लेके चलते हैं, इसकी अपनी पटड़ी पे भाई, इसको लेके चलते हैं। इसके साथ जो भी इसके साथ लोडिंग है हम भाई, चलो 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 भाई, बहुत बढ़िया। ओ नो, खड़े हो जाओ भाई, खड़े हो जाओ, इसको उठा लो उठा लो उठा लो भाई, बहुत बढ़िया भाई। हम इसको भी लेके आते हैं, बहुत ही प्यारी है ये तो, बहुत दिखने में बहुत प्यारी है। चलो भाई, चलो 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 चलो, हम इसके साथ इसको टच कर देते हैं। चलो भाई, हम इसको साथ में लेके चलते हैं। बहुत बढ़िया भाई, लंबी सी ट्रेन बन गई हमारी। हम अब इसको लेके चलेंगे इसकी अपनी पटड़ी पे, बहुत बढ़िया। ओ नो, बहुत प्यारी ट्रेन है भाई। ओ नो, ये क्या, ओ भाई ये तो 4 टायर वाली भाई, ये तो समझ में नहीं आ रही ये क्या चीज़ है। बहुत ही प्यारी है, बहुत ही इसके जो टायर बहुत प्यारे हैं। ओ भाई चलने में, ओ नो, ये क्या, दूर भी नहीं। ओ भाई यहाँ से हम देख सकते हैं दूर दूर। चलो भाई, इसको भी हम रख देते हैं। ओ नो, ये क्या, ये एक इंजन, अच्छा वो ट्रेन का इंजन यहाँ पे ठहरा हुआ था, शायद ख़राब हो चुका है। अच्छा अच्छा, ओ नो, ये क्या, ओ नो, रानी तो यहाँ पे फंसी हुई है। चलो भाई, रानी को निकालते हैं जल्दी जल्दी से। शायद रानी को लेने आए हुए थे बहुत सारे लोग, पटड़ी पे ट्रेन पे आए हुए थे। ओ भाई बहुत बढ़िया, हमने इसको निकाल लिया। ओ नो, रानी की हालत बहुत बुरी है। चलो अभी हम इसको यहाँ पे बिठा देते हैं। दोस्तों, रानी दिखने में बहुत ही प्यारी है। रानी साहब, आपको चोट लगी हुई है, कोई बात नहीं, हम आपके लिए कुछ ना कुछ लेके आते हैं भाई। हम आपको फिर अपने घर लेके जाएंगे। बहुत बढ़िया। चलो अभी आपको ट्रेन भी लेने आई थी, रानी की तरह ट्रेन भी बहुत प्यारी है। ओ नो, वाह, बहुत बढ़िया। चलो अभी हम रानी को इसके अंदर बैठा देते हैं। चलो रानी, आ जाओ, आराम से आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बैठ जाओ भाई रानी, इसके अंदर बैठ जाओ। बहुत बढ़िया, रानी को हमने बैठा दिया है। अब रानी को हम उसके घर लेके चलेंगे। बहुत बढ़िया। चलो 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 भाई, रेस दो भाई, बहुत स्पीड से चलो भाई, इसको अपने घर छोड़ दो। बहुत बढ़िया। चलो भाई, हम आगे चलते हैं। ओ नो, ये क्या, बहुत सारे टिफिन रखे हुए हैं। ओ भाई, इसके अंदर तो कुछ बन रहा है भाई, कमाल हो गया भाई। ओ नो, अच्छा इसके साथ कुछ चीज़ काट के भाई लोग पका रहे हैं भाई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओ भाई, ये तो काटने वाली बहुत अच्छी मशीन है भाई, इसमें आप कोई भी चीज़ काट सकते हो, कमाल हो गया भाई। ओ नो, ये क्या, पुलिस मोबाइल, ओ भाई ये कहाँ से आ गई। ओ भाई, गन भी साथ में रखी है, कुछ तो रपड़ा है भाई। ओ नो, कंचे, वो भाई कमाल हो गया। अच्छा अच्छा, अब समझ में आया, पुलिस वाले आए हुए हैं कंचों वालों को पकड़ने। भाई कंचे ना खेलो इसलिए। ओ नो, बहुत बढ़िया।